Let's start our class. So, question number 12. What is given in question number 12? Yes, a very good afternoon, all of you. So, Ravi walks at the uniform rate of 5 km per hour. What distance would he cover in 2 hours 24 minutes? Okay. So, let's see. Ravi walks at the uniform rate of 5 km per hour. So, distance, again it is the same question, distance in kilometer, time, in hour. So, Ravi travels 5 km in 1 hour. So, how much distance would he cover in 2 hours? 24 minutes. Is that clear? So 2 hours 24 minutes can be written as 2 plus 24 upon 16. 12 to the 24, 12 times the 16. So we can write it as 2 whole 2 by 5, 5 to the 10, 12 by 5 hours. Is that clear? So since it is of direct relation, time what I have to do the distance travel karega. So we have to just cross multiply. X is equals to 5 into 12 upon 5 whole divided by 1. So 5, 5 cancel. X is equals to 12 kilometers. Then okay, now any problem to anyone? किसी को कुछ चीज नहीं समझ में आया है तो बोलने को बाबा. Okay, very good. Let's move on to next one for D. What is given in question number 13? If the thickness of the pile of 12 cardboards is 10 बैड का ऑप्शन देखिए बेटा ये हो गया है कि सर जो है 11 o'clock से पहले फ्री नहीं होते क्योंकि सर की कंटिन्यूअस क्लासेस 9 10 में भी यहां पे चल रही है स्कूल में. अब जब सर फ्री होते हैं तो 11 बजे तो आपकी क्लासेस रहती है 11 से 12 12 से 1 तो आप 1 बजे फ्री होते हो तो सर 1 बजे क्लास रहती है. 8 o'clock भी सर की क्लास रहती है. एग्जैक्टली 8 o'clock सर की क्लास स्टार्ट होती है. फर्स्ट पीरियड सर का क्लास 10 डे में रहता है. 7 o'clock तो सर घर में रहते हैं आएंगे कैसे. ओके सो थिकनेस ऑफ पाइल एंड द नंबर ऑफ दैट इज अ नंबर ऑफ कार्डबोर्ड. सो हियर वी आर हैविंग नंबर ऑफ कार्डबोर्ड एंड वी आर हैविंग अ thickness. That is given in millimeter. Okay. So if we are having a 12 cards, cardboard, so thickness will be a 65 millimeter. Is that now? If we are having a 312 such cards, what will be the thickness that we have to find out? Extra value निकालना है, इन दोनों को cross कर देंगे. Obviously number of cards बढ़ाए, thickness बढ़ाए. Pile क्या चाहिए? अभी cardboard को तो हम एक ऊपर एक ऐसा रख
एक पिलर्स का फॉर्मेशन आता है, रखते रखते एक पिलर का फॉर्मेशन आता है। वही यहाँ पे कह रहा है कि वी आर हैविंग अ 12 कार्डबोर्ड आपने लिखा 65 मिलीमीटर का बना, अगर हमारे पास 312 कार्डबोर्ड लगे तो कितना ऊंचा बनेगा, उससे ज्यादा ऊंचा बनेगा। So that is equals to how much? 312 into 65 divided by 12. Okay. Now 12 is 24. 7 72. 12 6 is 72. So 12 se kat gaya 26 into kya 65. So, 65 into 26 का लेते हैं, 20 plus 6, 60 plus Clear to all of you? Now, question number 14. Eleven men can dig 3 by 4 meter long trench in a day. अब यहाँ पे क्या है कि अगर 11 people मिलके जो है गड्ढे को, we are in home only and sir is going to school for teachers. कौन लिखा है भाई? हाँ लड़ो, तुम लोग भाई लड़ो मत, पढ़ाई करो. Okay. So now trench in one day, how many men should be employed for digging 27 meter long trench of the same type in one day? ओके तो यहां पे क्या है, नंबर ऑफ मेन, फिर क्या है आपका, दैट इज लेंथ ऑफ ट्रेंच. सो नंबर ऑफ मेन एंड दैट इज आपका क्या है, ट्रेंच 30 मीटर. ठीक है, 11 मेन can dig. So 6 4s are 24, 24 plus 3 27 upon 4 meter. Trench in one day, yahan pe day ka koi role nahi because the number of days are same. Okay, so how many men should be employed for digging a 27 meter? 27 meter ke liye kitne men chahiye? Obviously, ये छोटा है वैल्यू, ये ज्यादा बड़ा है. ज्यादा नंबर आपको ट्रेंच बनाना है तो ज्यादा नंबर ऑफ पीपल्स आपको लगेगा, अगर एक ही दिन में बनाना है तो नंबर ऑफ पीपल्स या इंक्रीज. इसका मतलब क्या है, इट इज अ डायरेक्ट रिलेशन. सो x इज इक्वल्स टू 11 into 27 अपॉन 27 अपॉन 4. ओके सो वी कैन राइट इट एज x इज इक्वल्स टू 27 27 कैंसिल हो गया, 11 into 4 हो गया, सो x इज इक्वल्स टू 44 men are required to make a 27 meter long trench. Okay, so you have to write, learn yahan pe likhna bhi hota hai na, to hence 44 men required, men required for 27 मीटर लॉन्ग ट्रेंच. समझ में आया सभी को? वेरी गुड.
Now the last question of this one. Renu types 540 words during half an hour. How many words would she type in 8 minutes? Okay? Kya hua Krishko, not understand? What happened, Krish Tiwari? What do you not understand? Isme diya hua hai second line. कह रहा है कि 11 पीपल जो है 11 मेंस आर रिक्वायर्ड, यानी हमको 11 लेबर्स की रिक्वायरमेंट होती है, तो हम एक दिन में इतना मीटर लंबा जो है वो ट्रेंच यानी नाली बनाते, नाली मतलब कैसे नाली टाइप का सप्लाई का, ठीक है। अगर हमको 27 मीटर लॉन्ग जो है ट्रेंच बनाना है तो कितने पीपल आएंगे ना सेम डे, सो ऑब्वियसली अगर एक ही दिन में काम करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, नंबर ऑफ मेंस को इंक्रीज करना पड़ेगा, तो हमने लेंथ बढ़ाया तो हमें नंबर ऑफ मेंस भी बढ़ाने पड़ रहे, इट मींस इट इज ऑफ डायरेक्ट वेरिएशन, ठीक है ना। अच्छा ये समझ में नहीं आया कि 11 इंटू 4 कहां से आ गया, देखिए 11 इंटू 27 अपॉन, तो हम इसको पहले से मान लीजिए क्या है 1 अपॉन 1 और 27 अपॉन ऐसे ही है, इसका डिनोमिनेटर कुछ नहीं, इसका डिनोमिनेटर 1 है, इसका डिनोमिनेटर तो है, अब आप याद रख लीजिएगा इसका न्यूमरेटर इसके डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होता है, Now the last question. अब बताइए अब इसी को अगर किसी एग्जांपल में प्रॉब्लम हो रहा है। Renu types 540 words during half an hour. यहाँ पे क्या number of words and number of words and time. So 540 words she typed in half an hour. Half an hour means 30 minutes. Okay. Now, how many words would she type in 8 minutes? So, 8 minutes में कितना type का एक मिनट देखना है आपको. So, obviously, in less time, she will type a less one. It is our direct variation. Cross किया, x लिखा, 540 into 8 divided by 30 cancel हो गया. Okay, clear to all of you? समझ में आ गया सभी को? अब किसी को बताइए क्या एक्सरसाइज के अलावा किसी को एग्जांपल्स में कोई प्रॉब्लम थी, जैसे कल एग्जांपल नंबर 9 कृष्ण ने पूछा, और किसी को किसी एग्जांपल में कोई प्रॉब्लम है, अदरवाइज आई एम गोइंग टू स्टार्ट अ न्यू टॉपिक दैट इज इनवर्स प्रोपोर्शन। ओके चलिए, ओके चलिए कोई बात नहीं, इसमें प्रॉब्लम नहीं है। अब अगला हमारा टॉपिक आता है, दैट इज इनवर्स इनवर्स वेरिएशन। नो व्हाट इज इनवर्स वेरिएशन, इनवर्स वेरिएशन क्या है, कल हमने पढ़ा था
कि अगर हमारे पास दो क्वांटिटीज है x एंड y एंड वी इंक्रीज द वैल्यू ऑफ वन, सपोज करिए यहां पे 10 था और यहां पे क्या था 5 था, अगर हमने इसको यहां पे 5 किया और यहां पे 10 हो गया यानी इनवर्स हो गया, यानी आपने इसको डिक्रीज किया तो अगला क्या हो गया इंक्रीज कर रहा है, आपने इसको डिक्रीज किया तो अगला क्या मतलब वैल्यू इंक्रीज हो रही है। ठीक है, तो ये जो रिलेशन आ रहा है ना, जब इस तरह का इनवर्स रिलेशन बन जाए कि एक को डिक्रीज करने से दूसरा इंक्रीज करने लगे, ठीक है, देन सच अ रिलेशन इज सेड टू बी अ इनवर्स रिलेशन। ऐसे रिलेशन को हम लोग बोलते हैं इनवर्स रिलेशन। नाउ व्हाट विल हैपन ड्यूरिंग इनवर्स रिलेशन, इनवर्स रिलेशन के दौरान होता क्या है कि अगर x और y दो है तो क्या होगा ड्यूरिंग इनवर्स रिलेशन, the product of the product of two variable is always constant, and now this time in case of direct proportion humne kya dekha tha ki during direct proportion the ratio of the two quantities will be constant, but during this inverse relation the product of two quantities will be constant, yani aapka kya ho jayega agar hamare paas quantity hai suppose kariye x aur y do hai aur isme ek x1 y1 x2 y2 x3 y3 yani aise bahut sare hamare paas values honge yahan pe numerals honge to hamesha kya karna hai ki that is x1 into y1 is always constant यानी x1 into y x2 into y2 that is also equals to constant, यानी we are having the same value x3 into y3 that is also constant, यानी इनका product करने पे आपको हमेशा same value मिलेगा, तो इन दोनों का product मिलेगा, is that clear? आई बात समझ में? That is the product is always constant, यानी आप इन दोनों को multiply करेंगे तो हमेशा क्या होना चाहिए बराबर होना चाहिए, that is the inverse variation, ये है आपका inverse variation, ठीक है? तो इनवर्स वेरिएशन में होता क्या है दैट इज कि दोनों का प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है, बट इनवर्स वेरिएशन होता क्या चीज है तो दैट इज कि ड्यूरिंग इनवर्स वेरिएशन इफ वी इंक्रीज द वैल्यू ऑफ वन क्वांटिटी देन अदर विल गेट डिक्रीजेस। अब क्योंकि वेरिएशन क्या है, वेरिएशन इज द रिलेशन बिटवीन टू क्वांटिटीज, तो कैसा रिलेशन है, एक को बढ़ा रहे दूसरा घट रहा है, यानी आपका क्या है इनवर्स यानी उल्टा है, एक को बढ़ाओगे दूसरा घटेगा, इसको घटाओगे दो बढ़ेगा, यानी उल्टा रिलेशन हो गया दोनों के बीच, ठीक है। तो इस तरह के रिलेशन में आपका क्या है, ये तो हो गया अंडरस्टैंड करने के लिए कि इफ इंक्रीज वन द अदर विल डिक्रीजेस, इफ वी डिक्रीज वन देन अदर विल इंक्रीजेस, ठीक है। लेकिन मैथमेटिकली क्या होता है, तो मैथमेटिकल क्या होता है ड्यूरिंग दिस वन द प्रोडक्ट ऑफ टू क्वांटिटीज ऑलवेज कांस्टेंट, ठीक है ना। आपको क्या बोलना है ड्यूरिंग इनवर्स वेरिएशन द प्रोडक्ट ऑफ टू क्वांटिटीज ऑलवेज कांस्टेंट, इज दैट क्लियर? समझ में आया सभी को कि इनवर्स वेरिएशन क्या है, ठीक है। तो कोई अगर एग्जाम में आया लिखकर कि व्हाट डू यू मीन बाय इनवर्स वेरिएशन, तो ठीक है, तो आप इनवर्स वेरिएशन में क्या होता है ड्यूरिंग इनवर्स वेरिएशन द प्रोडक्ट ऑफ टू क्वांटिटीज इज कांस्टेंट। अगर पूछा व्हाट इज डायरेक्ट प्रोपोर्शन, तो ड्यूरिंग अ डायरेक्ट प्रोपोर्शन द रेशियो ऑफ टू क्वांटिटीज ऑलवेज कांस्टेंट, ठीक है। वहां रेशियो कांस्टेंट होता है, यहां पे प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है, इज दैट क्लियर? चलिए आइए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 12.12b, ठीक है ना, एक्सरसाइज 12 में चलते हैं। यस, ओके, चलिए फिर से समझ लीजिए। देखो बेटा वेरिएशंस क्या होते हैं, यहां पर क्या है वी आर टॉकिंग अबाउट द टू क्वांटिटीज, हम लोग यहां पे किसकी बात करते हैं दो क्वांटिटी की बात करते हैं। वेरिएशन क्या है, वेरिएशन का मतलब होता है रिलेशन बिटवीन टू क्वांटिटीज, दो क्वांटिटीज के बीच में रिलेशन, is that clear? ये समझ में आ रहा है? ठीक, अब ये हो गया रिलेशन। अब रिलेशन भी जो है वो अलग अलग होते हैं, किसी के बीच में अच्छा रिलेशन होता है, किसी के बीच में खराब रिलेशन होता है, ठीक है। किसी के बीच में अच्छा रिलेशन कहने का मतलब कि अगर हमने बोला यू आर अ गुड तो समझ जाता है कि यस आई एम गुड, लेकिन एक में होता है उल्टा रिलेशन कि अगर हमने बोला गुड तो समझता है नहीं तो हमारा मजाक उड़ा रहे हो, यानी उल्टा रिलेशन है दोनों के बीच, ऐसे यहां पर भी है, ठीक है।
यानी दो क्वांटिटीज है x और y जिनके बीच में रिलेशन है, रिलेशन इज सेट टू बी वेरिएशन। अभी वेरिएशन कैसा हो सकता है कि अगर हम एक को बढ़ाएं तो दूसरा क्या है बढ़ गया, तो बोलते हैं कि डायरेक्ट वेरिएशन है, यानी सीधा सीधा रिलेशन है दोनों के बीच में, एक को बढ़ाएंगे दूसरा बढ़ेगा, जैसे बोलते हैं ना दो जुड़वों के बीच में क्या होता है सीधा सीधा रिलेशन होता है, एक को बुखार आएगा दूसरे को भी आएगा, एक को थप्पड़ मारोगे दूसरे को भी दर्द होगा, ऐसा बोलते हैं, यानी दोनों के बीच में डायरेक्ट लिंक है, ठीक है ना। तो उसको ऐसे ही जो है डायरेक्ट वेरिएशन में भी आपने पढ़ा कि हम एक वैल्यू इंक्रीज करें तो दूसरा वैल्यू इंक्रीज करें, लेकिन इनवर्स वेरिएशन में क्या होता है उल्टा होता है। इनवर्स वेरिएशन में उल्टा क्या होता है कि इफ वी इंक्रीज द वन क्वांटिटी अदर इज गोइंग टू बी डिक्रीजेस। जैसे अभी आपने देखा कि अगर हम नंबर ऑफ पीपल्स बढ़ा देंगे, अगर हमने काम करने के लिए लगाया हुआ है किसी को, अगर हम नंबर ऑफ पीपल्स बढ़ा देंगे तो ऑब्वियसली क्या होगा हमें कम टाइम लगेगा, यानी हमने नंबर ऑफ पीपल्स इंक्रीज किए तो टाइम पे क्या फर्क पड़ा टाइम डिक्रीज हो गया, ठीक है। और अगर हमने नंबर ऑफ पीपल्स कम कर दिए तो देखा टाइम क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा, ठीक है ना। तो क्या है उल्टा रिलेशन है दोनों के बीच में। तो नंबर ऑफ मेंस की बात करें, नंबर ऑफ पीपल्स की बात करें और उधर हम किसकी बात करें टाइम के, दोनों के बीच में क्या रिलेशन है इनवर्स रिलेशन, ठीक है ना। यानी एक को कम करोगे तो दूसरा बढ़ेगा, दूसरे को बढ़ाओगे तो आपका ये अलग कम हो जाएगा, इस तरीके का जो रिलेशन होता है उसको बोलते हैं क्या इनवर्स रिलेशन। ये तो मतलब अंडरस्टैंड करने के लिए, लेकिन मैथमेटिक्स में कैसे समझाया जाता है कि व्हाट इज इनवर्स रिलेशन। सो ड्यूरिंग इनवर्स रिलेशन द प्रोडक्ट ऑफ टू क्वांटिटीज ऑलवेज कांस्टेंट, यानी इनवर्स रिलेशन के दौरान अगर इन दोनों के बीच में इनवर्स रिलेशन है तो इनकी जो भी करस्पोंडिंग वैल्यूज होगी उनका प्रोडक्ट हमेशा क्या होगा कांस्टेंट होगा, यानी सेम होगा। इज दैट क्लियर, समझ में आया बेटा? अभी कोई डाउट किसी को? यस, एनीवन हैविंग डाउट? और किसी के मन में कोई डाउट है? अगर डाउट होगा यूट्यूब चैनल पे चले जाइएगा, ठीक है ना, ये वीडियो अपलोड रहेगा, आप उसको देख लीजिएगा, कल के वीडियोस अपलोड है आप देख सकते हैं। चलिए ठीक है, आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 12B और अंडरस्टैंड करते हैं व्हाट इज इनवर्स वेरिएशन। इनवर्स वेरिएशन क्या है उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं, ओके। चलिए तो हम लोग स्टार्ट करें एक्सरसाइज 12B। लेट्स टेक अ क्वेश्चन नंबर 1। Observe the table given below and in each case find whether x and y are inversely proportional or not. Yani we are having a one table given to you. See in your exercise. Me dekh sakte hain aap question number 1 ka part 1 hai. Theek hai? One table is given to you. Table diya hua hai. Okay? So values are also given to you, that is x and y are the two variables. Values are 6, 9, 10, 15, 14, 21, 16, 24. Clear? Now let's check out ki ye inverse variation hai ki nahi. ड्यूरिंग इनवर्स वेरिएशन क्या होता है, दैट इज द प्रोडक्ट एक्स एंड वाई इज कांस्टेंट, ठीक है ना, दैट इज एक्स वाई इज कांस्टेंट, एक्स वाई क्या रहना चाहिए कांस्टेंट रहना चाहिए। सो नाउ द डिफरेंट वैल्यूज ऑफ एक्स वाई वी कैन चेक हियर नाउ 6, 9, 54, 10 × 15, ठीक है ना। अब देखिए 14 × 1 = 14, 14 × 2 = 28, 28 + 1 Is there any constant? Sir, please mark my attendance because I have got... Okay, चलो हो गया सही। चलिए पहले यहाँ पे कॉन्सेंट्रेट करिए। K कॉन्स्टेंट है, कोई भी वैल्यू सकती है, फिक्स वैल्यू सकती है। जैसा कि आपने 54 आज समय 54 होता है, K की वैल्यू कितनी आती है 54 कॉन्स्टेंट, ठीक है ना, कोई भी फिक्स वैल्यू हो सकती है। कॉन्स्टेंट मतलब जिनकी वैल्यू फिक्स होती है ना, नंबर्स न्यूमरस आर देयर, तो K की वैल्यू कुछ भी हो सकती है एंड दैट इज ऑलवेज कॉन्स्टेंट, यानी फिक्स है, सबके लिए क्या रहेगा सेम रहेगा। But here you can see all the products are having different values. 54, 158, 294,
सो दिस रिलेशन इज नॉट इनवर्स, ये रिलेशन इनवर्स नहीं है. इज दैट क्लियर? नाउ सी द नेक्स्ट वन, आप देख सकते हैं इसका सेकंड पार्ट. चलिए सेकंड पार्ट को लेते हैं. ठीक है, लेट्स टेक द अनदर वैल्यूज. 5, 18, 9, 10, 15, 6, 3, 30, 45, 2. अब आप देखिए इनके प्रोडक्ट को देखिए. 5 into 18, 90. 9 into 10, 90. 15 into 6, 90. 3 into 30, 90. 45 into 2, 90. Is that? Now we can see the product of all the quantities x and y, that is always equals to 90, that is k. So we have the value of k is 90. Constant of k 90. सबकी वैल्यू सेम होगी, कांस्टेंट होगी, फिक्स होगी. दैट्स व्हाई दिस रिलेशन इज सेड टू बी अ इनवर्स रिलेशन. समझ में आया? नाउ दिस इज अ इनवर्स रिलेशन. अब इसमें आप देख लीजिए, यहाँ पे 5 था, 18 था, आपने इंक्रीज किया, 9 हुआ, तो यहाँ पे डिक्रीज कर गया. यानी आपने इसको इंक्रीज किया और ये डिक्रीज हो गया. 9 से 15 इंक्रीज किया, ये और डिक्रीज हो गया. हमने इसको डिक्रीज किया, देखिए इंक्रीज हो गया. आप देख सकते हैं ना कि एक को इंक्रीज कर रहे हैं तो दूसरा डिक्रीज हो रहा है, डिक्रीज कर रहा है, डिक्रीज हो रहा है कि नहीं? आप यानी इसको ऐसे भी अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ऐसे भी अंडरस्टैंड कर सकते हैं. इज इट क्लियर? हाँ बोलो. चलिए नेक्स्ट थर्ड पार्ट यू कैन डू बाय योरसेल्फ. क्वेश्चन नंबर 2, If x and y are inversely proportional, find the value of x1 y2. यानी ये तो था कि हमें चेक आउट करना था. Now it is given that we they are in. अभी इस बार क्या है? दिया. What happened? What happened? चलिए नाउ सी हियर, नाउ दिस इज अ क्वेश्चन ऑफ इनवर्स वेरिएशन. अब अगर इनवर्स वेरिएशन है तो क्या होना चाहिए? दैट इज इन दोनों का प्रोडक्ट. देखिए यहां पर एक वैल्यू है, दोनों दी हुई है, तो हम लोग क्या कर लेते हैं, इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं. 16 × 5 यानी दैट इज 80. यानी अब सभी का प्रोडक्ट क्या होना चाहिए? 80 होना चाहिए. यानी 8 × y1 दैट इज आल्सो इक्वल्स टू 80. तो y1 की वैल्यू कितनी जाएगी? 80/8 दैट इज इक्वल्स टू 10. इज दैट क्लियर? सिमिलरली x1 into 4 that is also equals to 80 होना चाहिए, क्योंकि सबका प्रोडक्ट 80 होगा. so x1 is equals to 80 divided by 4 that means 20.
ठीक है, इसी तरीके से x2 into 2 that is also equals to 80, so x2 की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, 80 upon 2 that is equals to 49, is that clear? निकाल सकते हैं, भी सारी वैल्यूज निकाल सकते हैं, 80 into y2 that is equals to 80 होना चाहिए, यानी y2 की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, 80 upon 80 so that is equals to y2 equals to 1, clear? So this is the way how we are going to calculate the different values when it is given that they are in. Sir, will you take the class at 1 p.m. daily? Of course, or koi option hi nahi hamare paas. There is no other option na. Hamare paas koi option hai hi nahi. Sir, 8 o'clock mein 10 a.m. class lete hain. 8:45 pe class finish hoti hai. 8:45 ke baad sir ko jo hai live class leni hai chemistry ki jo ki 9:30 pe khatam hoti hai. 9:30 पे सर को क्लास लेनी है, 8:10 C में जहाँ पे मैथ्स की क्लास है, 9:30 की क्लास है वो 10:15 पे खत्म होगी, 10:15 को सर को क्लास लेनी है किसकी, वो अलग अलग में है, केमिस्ट्री की लेनी है, ठीक है, जो कि 11 o'clock खत्म होगी, 11 o'clock के बाद अगर आपके पास टाइम है तो बता दीजिए, 11 o'clock के बाद आप बताइए कब लेना, अब 11 से 12 के बीच में आपकी क्लास चल रही होगी, 12 से 12:40 के बीच में आपकी क्लास चल रही होगी, 12:40 में आप लोग फ्री होते हैं, हमने आपको 15 मिनट्स का टाइम दिया, आप आराम से रिलैक्स होकर 1 o'clock आइए और सर आपको पढ़ाना शुरू कर देंगे, दैट क्लियर? आप बताइए सर की गलती कहाँ पे है, सर टेक क्लास एट 5 p.m. सर क्या पूरा दिन स्कूल में बैठे रहेंगे, सर के पास काम ही नहीं है, अभी क्या बताएं कि सर जो है सुबह 5:30 से लेकर 7 o'clock तक ट्यूशन पढ़ाते हैं, ठीक है, फिर 3 o'clock से एक ट्यूशन पढ़ाने जाते हैं 4:15 पे, फिर एक ट्यूशन 4:30 से लेके 6 o'clock तक पढ़ाते हैं, फिर 6 o'clock से दूसरा ट्यूशन 7:15 तक पढ़ाते हैं, 7:15 से फिर तीसरा ट्यूशन जो है वो 8:30 तक पढ़ाते हैं, 8:30-8:45 जाते हैं कभी कभी, ठीक है ना, फिर 8:45 से नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हुए वो कितना जाता है 10:30 जाता है, ठीक है ना, कभी कभी 11 भी हो जाता है, कभी कभी 11:30 भी जाता है, अभी बताइए सर कहाँ की क्लास है, और ड्यूरिंग दिस आवर सर है ना यहाँ पे 8 o'clock से लेकर 11 o'clock तक यहाँ बिजी रहते हैं, अब सर 11 से लेकर 2 के बीच में खाली रहते हैं, आप जब बोल दीजिए वेयर यू टीच, ठीक है ना, आप जहां बोल देंगे वहीं पढ़ा दो, अंडरस्टैंड, अब आप खुद बता दीजिए कहीं पे आपको दिख रहा है टाइम टेबल में सर इज टू मच बिजी, मोदी जी के बारे में दूसरा कोई बिजी व्यक्ति है वो बहुत पसंद है, सर भी बोल रहे हैं, यस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, Whenever sir you have a lot of work, of course I am too much busy person. क्या होता है ना इंसान busy रहता है, खाली दिमाग शैतान का घर होता है, तो जब हम खाली नहीं रहेंगे तो शैतानी क्यों करेंगे, understand? जब खाली नहीं रहेंगे तो हम शैतान ही नहीं बनेंगे, हम हमेशा इंसान बने रहेंगे, चलिए क्वेश्चन नंबर 3, इफ 30 मैन, चलिए क्वेश्चन नंबर 3 पर जाइए, इफ 35 मैन कैन रीप अ फील्ड इन 8 डेज, ठीक है ना, so how many days can 20 men reap the same field, अब देखिए यहाँ पे जो है 35 men, number of same वैसे करेंगे, question number 3, number of men and here we are having a time, so time in days, clear, अब reaping क्या होता है, that is खेत में काम करते हैं, ठीक है ना, हाँ, तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि अगर 35 मेन से एंड दे टेक हाउ मच टाइम, दैट इज द 8 डेज, सो नंबर ऑफ मेन आप लोग क्या है 35 डेज कितने हैं 8 डेज, सो कह रहा है कि इफ वी आर हैविंग इफ वी वांट टू फिनिश दैट इज 20 मेन कैन डू द सेम वर्क सो हाउ मच टाइम विल इट टेक, सो ऑब्वियसली अगर आपने नंबर ऑफ पीपल्स कम किए, नंबर ऑफ पीपल्स कम किए देन इट विल टेक अ मोर टाइम, ऐसे होता है कि नहीं, so if we decrease the number of time of the number of people, so obviously our number of days increase kar jayega, increase it is of inverse variation, kaise
कैसा है ये? इनवर्स वेरिएशन, बिलोंग्स इनवर्स वेरिएशन। अब इनवर्स वेरिएशन में कैसा करते हैं? अभी देखिए हमने आप लोगों को बताया था कि डायरेक्ट वेरिएशन में कैसे करते हैं, डायरेक्ट वेरिएशन में क्या करते हैं, तो अननोन इसको छोटे से क्रॉस करते हैं, इनवर्स वेरिएशन में क्या करते हैं, सीधा करते हैं। आया समझ में? मार्क कर दिया बेटा, डोंट वरी डोंट वरी, सबका अटेंडेंस फुल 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 100%, डोंट वरी अबाउट। ओके, यहां पर देखिए, सो डायरेक्ट वेरिएशन में आपको क्या करते थे, क्रॉस करते थे, इनवर्स वेरिएशन में क्या स्ट्रेट रखेंगे, क्योंकि प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है, सिर्फ प्रोडक्ट के लिए। चलिए, तो x = कितना आएगा, 35 × 8 / 20, इज दैट क्लियर? समझ में? सो दिस इज द हाउ वी कैन सॉल्व द सच टाइप ऑफ क्वेश्चन ऑफ इनवर्स वेरिएशन। फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू फाइंड आउट व्हिच वन, वेदर इट इज डायरेक्ट और इनवर्स। सो हमने कैसे फाइंड आउट किया, कि हमने नंबर ऑफ पीपल्स कम किया। आप खुद से ऑब्जर्व करके देखिए, अगर हम नंबर ऑफ पीपल्स कम करते हैं तो हमें ज्यादा टाइम लगेगा, इसका मतलब इनवर्स वेरिएशन हो गया। तो हम कैसे करेंगे, जस्ट इसमें जो दो क्वांटिटीज हमें पता है, इस अननोन क्वांटिटी को छोड़कर बाकी वाले एलिमेंट सीधा रहेगा। नाउ 20 people can reap the same field in 14 days. Is that clear? समझ में आया? Easy है inverse. वहां पे cross line था, यहाँ पे straight line. Is that clear? Now, see question number 4. Are you question number 4 with something? What is given in question number 4? 12 men can dig a pond in 8 days. Now, see, you have to say the number of men. And again, we are having a time. Okay, so 12 men can dig pond, meaning pond by the time that I am going to, that is 8 days. Is that clear? So, how many men needed to finish the same pond in 6 days? About the same, if you have to finish 8 days in 6 days, then you have to finish it. The number of people increase. More people can do the more work, no? So, क्या होना चाहिए, इट इज अगेन इनवर्स। आपने टाइम को कम किया तो नंबर ऑफ पीपल्स इंक्रीज करेंगे, इसका मतलब क्या है, और इनवर्स वेरिएशन, इनवर्स वेरिएशन का क्वेश्चन है, हमें क्या करना है, इसको छोड़कर बाकी वाले भी स्ट्रेट लाइन करना है। दैट क्लियर? सो x = 12 × 8 / 6, 6 × 12, x = 8 × 16, so 16 men finish work in 6 days. That clear? समझ में आया सभी को? Now see question number 5. Question number 5. What is given in question number 5? 6 cows can graze a field in 28 days. So number of cows and time so 6 cows can graze in 20 days. So how long would 14 cows, अब 14 cows को कितने days में करेंगे? I don't know. Number of cows बढ़ा दोगे तो जल्दी खत्म कर देंगे। Grazing करने का क्या? घास को चरना?
ठीक है ना, अगर हमने हाउस की संख्या बढ़ा दी तो जो आपके फील्ड में घास है वो जल्दी खत्म हो जाएगी, तो आपने इंक्रीज किया तो डिक्रीज हो गया, किसी की लॉग इनवर्ट के लिए हम क्या करेंगे अगेन 6 into 28 divided by 14 14 to the 6 to the 12 so in 12 days only अगर आपने 6 की जगह 14 का यूज कर दिए तो जो घास आपकी जो है 28 डेज में फिनिश होने वाली थी वो घास आपकी जो है वो कितने दिन में फिनिश जाएगी, 12 डेज में ही फिनिश जाएगी। दैट क्लियर, समझ में आ रहा है सभी को? चलिए एक क्वेश्चन और कर लेते हैं फिर आज बंद कर। अ कार टेक्स 5 आवर्स टू रीच अ डेस्टिनेशन बाय ट्रैवलिंग एट द स्पीड ऑफ 60 किलोमीटर पर आवर, हाउ लॉन्ग विल इट टेक व्हेन द कार ट्रेवल्स एट द स्पीड ऑफ 75 किलोमीटर पर आवर। ओके so time is there, speed is there, now we can say speed and time, speed is in kilometer per hour, time aapka kya hai hour, that's it, so in 5 hours if we travels at a speed of 60 kilometer, अगर हम 60 किलोमीटर पर की स्पीड से जा रहे हैं तो हमें कितना लग रहा है वहां पे 5 आवर्स का टाइम कंज्यूम हो रहा है, इज दैट क्लियर? अगर हमने अपनी स्पीड को इंक्रीज कर दिया तो इसलिए हमें क्या लगेगा, लेस टाइम लगेगा, टाइम कम लगना चाहिए हमारा, लेस लगना चाहिए, इसका मतलब क्या है, इट इज ऑफ इनवर्स रिलेशन, क्योंकि आपने इंक्रीज किया तो टाइम कम लगेगा, डिक्रीज हो जाएगा, ये इनवर्स रिलेशन है। So what we have to do now, inverse relation is known as, so the statement by what is it? So x is equals to 60 into 5 upon 75. So 5 ones are 5, 5 5 are 25, 15 4 are 60, the x is equals to that is 4 hours. Okay? That is speed of 75 km per hour, you needed only 4 hours. Okay? To reach that destination. Okay? समझ में आया सभी को? Any problem? चलिए next हम लोग continue करेंगे next class में। Thank you everyone.